kids and mummies. Today our topic is of three-letter words of at sound. Okay, let's start our video. Kids, जैसा कि आपने प्रीवियस क्लास में ओनली सिंगल लेटर पढ़ना सीखा था, आज हम उन लेटर्स को जॉइन करके मिलाकर पढ़ना सीखेंगे. ओके, ये क्या है? दिस इज़ ए एंड दिस इज़ टी. ए की साउंड होती है अ एंड टी की साउंड क्या होती है? ट. अ ट एट. अ ट एट. लुक, अ ट एट. ए और टी को मिला के क्या बन गया है? एट. एट एट एट. ओके, अब हम इसमें थ्री लेटर वर्ड साउंड सीखेंगे. Kids, do you know what is this? This is B. This is B. B की साउंड होती है ब. ब and this is at. ब at bat. ब at bat. And this is am. This is am. am की साउंड होती है म. म म म at. म at mat. mat mat mat. And this is F. This is F. F की साउंड होती है फ. फ फ at. फ at fat. fat. fat means मोटा. And this is H. H. H की साउंड क्या सिखाई थी मैम ने आपको? H की साउंड होती है ह. ह and this is at. ह at hat. ह at hat. Hat means टोपी. This is C. This is C. C sound k. C sound k. K at. K at cat. Cat means Billy. And this is S. This is S. S sound s. S sound s. S at. S at sat. क्या बन गया ये? स एट सैट. सैट मीन्स क्या होता है? आप क्लास में सुनते हो ना, सिट. सिट मीन्स बैठना और सैट होता है बैठ गया. ओके किड्स, you will learn at sound words. Okay, bye.